think you should. हेलो फ्रेंड्स, आई एम रोहित फ्रॉम रोमाटेक और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में बहुत अच्छे साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे डाल सकते हैं और एनिमेशन कैसे डाल सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल रोमाटेक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाली अपकमिंग वीडियोज़ आपके लिए बहुत अच्छी होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं कोई वीडियो ले लेता हूँ। मैंने ये वीडियो ले ली। मैं इसकी वॉल्यूम कम कर लेता हूँ। मान लीजिए मैंने इसको बीच में से, आप दो वीडियो ले सकते हैं, दो तीन वीडियो। मैंने एक ही वीडियो को अब मैं बीच में से स्प्लिट करके कर रहा हूँ। अब ये जो बीच में है इसको एनिमेशन अपन को देना है। तो आप जाइए प्रेजेंटेशन में और अब जाइए अनकवर में। अनकवर में आप क्लिक कर देंगे तो ये ऐसा कुछ आ जाएगा। अब यहाँ पर इनको साउंड इफ़ेक्ट डालना है तो आप इसको स्टार्टिंग पॉइंट पे लाइए। ठीक है, ऑडियो में जाइए। मेरा जहाँ इफ़ेक्ट सेव है मैं आ जाऊँगा डाउनलोड में। इसका नाम है स्लाइड ट्रांजिशन साउंड। अब इसे हम देखते हैं कि ये सही तरह से सेटल हुआ है या नहीं, लग गया कि नहीं साउंड इफ़ेक्ट अच्छी से। ये देखिए ये लग चुका है। और आप इसका थोड़ा टाइम कम कर दीजिए। आप इसका टाइम थोड़ा एकदम 0.5 कर दीजिए। अब अब देखते हैं, इसको पहले सेट कर देते हैं। अब देखते हैं, ये देखिए सही तरह से लग गया है। तो ये तो हो गया हमारा स्लाइड ट्रांजिशन इफ़ेक्ट्स। ये जितने भी इफ़ेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ ये सब मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो अब चलिए दूसरा साउंड इफ़ेक्ट कौन सा है। मैं मीडिया में जाऊँगा और ये इसको हम दे देते हैं पॉपअप। 0.5 पे सेव है। अब इसमें हमको साउंड इफ़ेक्ट लगाना है। फोल्डर में जहाँ मैंने सेव किया वहाँ जाऊँगा। ये पॉपअप साउंड, अब ये लग चुका है। अब देखते हैं, ये देखिए बहुत अच्छी तरह से लग चुका है। अब जो हमारा थर्ड है वो हमारा है पंच साउंड। तो उसको ऐड कर लेता हूँ मैं। ये देखिए यहाँ ऐड हो गया। ये देखिए, ये देखिए। तो ये बहुत इजी तरीके से अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के लिए इतना ही। आने वाली अपकमिंग वीडियोस और आपके लिए अच्छी होगी। और प्लीज़ मेरे चैनल रोमाटेक को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच।